जब उमस का मौसम आता है तो नतीजा आपकी आंखों के सामने होता है। कभी तेज धूप तो कभी अचानक बारिश। ये वेदर कंडीशन ब्रॉयलर फार्मिंग के लिए बेहद खतरनाक होती है। सिर्फ 1 घंटे की तेज धूप ने हजारों बर्ड्स की जान ले ली। एक छोटी सी मिस्टेक और इतनी बड़ी मॉर्टेलिटी। मौसम की चाल देखिए, जिस वक्त सारे बर्ड्स मर चुके थे उसी के कुछ देर बाद अचानक ठंडी हवा और हल्की बारिश शुरू हो गई और मौसम एकदम से चेंज हो गया। फार्मिंग तभी शुरू करें जब आपकी प्रिपरेशन और मैनेजमेंट दोनों स्ट्रांग हो जाएं, वरना इस काम को शुरू ना करें, क्योंकि एक छोटी सी गलती पूरा फार्म तबाह कर सकती है। और हो सके तो ऐसे वक्त में बर्ड्स की प्लेसमेंट करें ताकि ये उमस के टाइम से पहले तक सारा बर्ड्स आपका लिफ्ट हो जाए। और इस मंथ में प्लेसमेंट भी ना करें। पोल्ट्री फार्मिंग एक ऐसा काम है जहाँ गलती नाम का शब्द यूज नहीं होता है।